नन्हा मोर और सच्ची दोस्ती। हरे भरे जंगल में एक बहुत सुंदर नन्हा मोर रहता था जिसका नाम था मोरू। उसके नीले हरे पंख सूरज की रोशनी में चमकते थे और जब वो नाचता तो पूरा जंगल जैसे रंगों की दुनिया में बदल जाता था। लेकिन मोरू के पास एक कमी थी, वो उड़ नहीं पाता था। दूसरे पक्षी आसमान में उड़ते, पेड़ों से ऊंचे जाकर गाते और मोरू उन्हें देखकर सोचता, काश मैं भी उड़ पाता। वो रोज नदी किनारे जाकर आसमान की तरफ देखता और मन ही मन कहता, भगवान ने मुझे इतने सुंदर पंख दिए हैं, लेकिन उड़ने की ताकत क्यों नहीं दी। एक दिन मोरू की मुलाकात एक छोटे से गिलहरी के बच्चे से हुई जिसका नाम था चीकू। चीकू बहुत तेज और समझदार था। वो हर काम में मदद करता था और पूरे जंगल में सबका प्यारा था। मोरू और चीकू जल्द ही अच्छे दोस्त बन गए। दोनों साथ खेलते, साथ खाते और साथ घूमते। एक दिन जब वो खेल रहे थे, तभी जंगल के राजा शेरराज की आवाज गूंजी, सभी जानवर ध्यान दें। आज दोपहर जंगल में तेज आंधी और बारिश आने वाली है। सब अपने घरों में चले जाएं। सभी जानवर अपने अपने बिलों और घोंसलों में लौट गए, लेकिन मोरू और चीकू ने सोचा कि पहले वो नदी किनारे जाकर देखें कि पानी कितना बढ़ गया है। जब वे वहां पहुंचे तो देखा कि नदी का पानी बहुत तेजी से बढ़ रहा था। तभी अचानक चीकू फिसल गया और पानी में गिर गया। मोरू घबरा गया। वो उड़ नहीं सकता था, वरना तुरंत ऊपर से जाकर अपने दोस्त को बचा लेता। उसने इधर उधर देखा तो पास में एक लंबी सूखी बेल पड़ी थी। उसने पूरी ताकत से बेल को पानी की तरफ फेंका और बोला, चीकू, इस बेल को पकड़ ले। चीकू ने किसी तरह बेल को पकड़ लिया और मोरू ने अपनी पूरी ताकत लगाकर उसे खींच लिया। कुछ ही पलों में चीकू किनारे आ गया। दोनों थक कर बैठ गए, लेकिन चीकू ने आंसू भरी आंखों से कहा, मोरू, तू उड़ नहीं सकता, लेकिन तूने जो किया वो किसी उड़ने वाले पक्षी से कम नहीं है। मोरू मुस्कुराया, लेकिन अंदर से थोड़ा दुखी था। उसे अभी भी लगता था कि जब तक वो उड़ नहीं सकता वो अधूरा है। अगले दिन जंगल में बड़ी हलचल थी। एक शिकारी जंगल में घुस आया था। वो जाल लगाकर जानवरों को पकड़ रहा था। सब जानवर डर गए और अपने घरों में छिप गए। तभी मोरू ने देखा कि शेरराज का बच्चा सिंघू जाल में फंस गया है। सब जानवर दूर से देख रहे थे, पर कोई आगे नहीं जा रहा था। शिकारी पास ही था। मोरू ने तुरंत चीकू से कहा, चीकू, तू बेल लेकर जा और पेड़ की डाल पर चढ़ जा, मैं शिकारी का ध्यान भटकाता हूँ। चीकू ने वैसा ही किया। जैसे ही शिकारी ने जाल की तरफ कदम बढ़ाया, मोरू ने अपने सुंदर पंख फैलाए और जोर जोर से नाचने लगा। पंखों की चमक और आवाज देखकर शिकारी चौंक गया। उसने सोचा कोई बड़ा पक्षी है और उसी की तरफ भागा। तभी चीकू ऊपर से बेल नीचे गिराकर सिंघू के जाल को काटने लगा। कुछ ही मिनटों में सिंघू आजाद हो गया और भागकर अपने पिता के पास चला गया। शिकारी ने पीछे मुड़कर देखा तो वहां सिर्फ मोरू खड़ा था। उसने जाल लेकर मोरू की तरफ दौड़ लगाई, लेकिन तभी शेरराज, हाथी और बाकी जानवर वहां आ पहुंचे। शिकारी डर गया और जंगल से भाग निकला। सभी जानवर मोरू और चीकू के पास आए। शेरराज ने कहा, आज मोरू ने जो किया वो सच्चे साहस की मिसाल है। उड़ना ही शक्ति नहीं होती, किसी की जान बचाना सबसे बड़ी ताकत होती है। जंगल में मोरू का नाम वीर मोरू पड़ गया। अब वो कभी खुद को अधूरा नहीं समझता था। उसने समझ लिया कि हर किसी के पास कोई न कोई खासियत होती है। किसी के पास ताकत होती है तो किसी के पास दिमाग और किसी के पास सच्चा दिल। कुछ दिनों बाद जंगल में एक बड़ा त्योहार मनाया गया, प्रकृति उत्सव। हर जानवर ने अपने हुनर का प्रदर्शन किया। तोते ने गाना गाया, हाथी ने फूलों की माला बनाई, खरगोश ने चित्र बनाया और मोरू ने अपने पंखों से इंद्रधनुष जैसी नृत्य कला दिखाई। सब ने तालियां बजाईं। शेरराज ने मंच से कहा, बच्चों, याद रखो, किसी को उसकी कमी से मत आंकना। मोरू उड़ नहीं सकता, फिर भी वो हमारा नायक है। सच्ची उड़ान पंखों से नहीं, दिल से होती है। पूरा जंगल जयकारे लगाने लगा, वीर मोरू की जय, सच्ची दोस्ती की जय। रात को जब चांद आसमान में निकला, मोरू नदी किनारे बैठा था। चीकू उसके पास आया और बोला, मोरू, तूने तो पूरा जंगल बदल दिया। पहले सब अपनी कमी पर रोते थे, अब सब अपनी खूबियों पर गर्व करते हैं। मोरू ने हंसते हुए कहा, दोस्ती और सच्चाई ही सबसे बड़ा तोहफा है चीकू। अगर हम एक दूसरे की मदद करें तो कोई भी कमजोरी हमें रोक नहीं सकती।
चांदनी में मोरू ने अपने पंख फैलाए और नाचने लगा।